ये देखिएगा स्पिन लगाने का, चार्जिंग जैक लगाने का सही तरीका। सबसे पहले बोर्ड को पूरा क्लीन करके उसके बाद चार्जर पिन को लेके ऊपर में आराम से रख देना है। उसके बाद इसके चारों बगल धीरे धीरे करके सोल्डिंग कर देना है। तो चारों बगल सोल्डिंग करने के बाद पेस्ट इसके चार्जिंग जैक के पास लगा देना है और थोड़ा सा